السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين محترم حضرات و خواتین تمام قسم کی حمد و ثنا تعریف و توصیف اس اللہ رب العزت کے لیے جس نے ہم سبوں کو پیدا فرمایا آج آپ کی خدمت میں حج تمتع کرنے کا طریقہ ہم تفصیل سے بتلانے کی پوری کوشش کریں گے آپ کو معلوم ہے کہ حج ارکان اسلام کا ایک اہم رکن ہے اور اس کی بہت ہی زیادہ اہمیت اور فضیلت ہے حج کی تین قسمیں ہوتی ہیں حج تمتع حج قران اور حج افراد تین طرح کا حج ہوتا ہے حج تمتع جس کے لیے حج کے مہینوں میں حج کے مہینے شوال ذیقعد اور ذلحجہ ہوتے ہیں حج کے مہینوں میں عمرہ کی نیت کی جاتی ہے اور عمرہ کر کے کوئی فارغ ہو جاتا ہے حج کرنے والا یعنی اور اس کے بعد حج کی دوبارہ نیت کی جاتی ہے اسی طرح سے 8 تاریخ کو پھر وہ نیت کرتا ہے لیکن حج قران جو ہوتا ہے حج قران کرنے والا حج کے مہینوں میں دونوں کی نیت ایک ساتھ کرتا ہے یعنی عمرہ اور حج کی نیت لیکن حج قران کرنے والا طواف کے بعد سعی کرتا ہے اور سعی کے بعد بال نہیں کٹاتا ہے بلکہ احرام ہی میں باقی رہ جاتا ہے رہی بات حج افراد کی حج افراد میں عمرہ نہیں ہے حج کی نیت تو کرتا ہے حج کے مہینوں میں اور پھر وہ احرام ہی میں واقع رہ جاتا ہے 10 تاریخ تک یعنی 10 ذی الحجہ تک تو یہ تین قسمیں ہیں حج کی حج تمتع حج قران حج افراد حج کے ارکان کے بارے میں آپ کو جاننا ضروری ہے ارکان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر اس میں سے کوئی ایک چیز چھوٹ جائے تو آپ کا حج باطل ہو جاتا ہے حج کے ارکان 4 ہیں احرام باندھنا میدان عرفات میں ٹھہرنا طواف افاضہ کرنا اور سعی کرنا یہ حج کے ارکان کہلاتے ہیں ان میں سے کوئی بھی ایک اگر چھوٹ جائے کسی کا تو اس کا حج باطل ہو جائے گا حج ہوگا ہی نہیں کچھ حج کے واجبات ہوتے ہیں حج کے واجبات کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی ایک واجب بھی چھوٹ گیا تو پھر اس پر دم لازم آ جاتا ہے یعنی اس کو ایک قربانی دینی پڑتی ہے قربانی کے حج کے علاوہ اس کو دم کہتے ہیں یا فدیہ اس کو کہتے ہیں وہ کیا ہیں نمبر 1 واجبات حج میں سے میقات سے احرام باندھنا غروب آفتاب تک عرفات میں ٹھہرنا یعنی مغرب کی اذان تک مزدلفہ میں رات گزارنا ایام تشریق کی راتیں منا میں گزارنا ایام تشریق کیا ہوتے ہیں 11, 12, 13 یہ راتیں ایام تشریق کس کو کہتے ہیں یہ راتیں منا میں گزارنا جمرات کو کنکریاں مارنا یہ بھی واجبات میں سے ہے بال منڈوانا یا کتروانا یہ بھی واجبات میں سے اگر کسی نے اس کو نہیں کیا تو اس پر بھی دم لازم آ جائے گا اور اسی طرح سے طواف ودا کرنا لاسٹ میں تو یہ واجبات حج ہیں ان کا ہمیں اپنے ذہن میں رکھنا ضروری ہے کہ نہ ہمارا حج باطل ہونے پائے اور نہ ہمارے اوپر کوئی فدیہ واجب ہو جائے یا لازم ہو جائے اب ہم آپ کو واجبات ارکان اور واجبات بتلانے کے بعد حج تمتع کی طرف لے چلیں گے کہ حج تمتع کا طریقہ کیا ہے یہاں پر چارٹ میں آپ دیکھیں سب سے پہلے ہے عمرہ کا احرام باندھنا جیسا کہ ہم نے ابھی شروع میں بتلایا عمرہ کا احرام سب سے پہلا کام یہ ہے
कि उम्रा का एहराम बांधना। उम्रा का एहराम कहाँ से बांधना है? मिकात से उम्रा का एहराम बांधा जाएगा। मर्द जो है दो चादरें पहन लेंगे नहाने के बाद। नहाना कोई ज़रूरी नहीं है, मुस्तहब है, अगर पाक और साफ हैं तो नहाना कोई ज़रूरी नहीं। आप वहाँ पर मर्दों को चाहिए कि एहराम की दो चादरें पहन लें, और औरतें अपने ही कपड़े में, नॉर्मल कपड़े में रहेंगी। वो वहाँ पर नकाब हटाएंगी और दस्ताना हटाएंगी और उनका नॉर्मल कपड़ा होगा। बस लोगों का ये कहना है कि जो है सफ़ेद कपड़े और पता नहीं क्या क्या इस्तेमाल करती हैं औरतें, नहीं, कुछ ऐसा नहीं है। नॉर्मल कपड़े में आपको रहना है, बस आपको नकाब हटा देना है और दस्ताना हटा देना है। लेकिन नकाब हटाने का मतलब ये नहीं कि बेपर्दा रहना है। अपने दुपट्टे से आपको गैर महरम के सामने पर्दा करना है। तो पहला काम यह है कि आप उम्रा का एहराम बांधें। यहाँ पर मिकात पर पहुँच गए आप, उम्रा का एहराम बांध लिया आपने, और जब आपने नियत कर ली लब्बैक अल्लाहुम्मा उम्रतन, ठीक है, उसके बाद अब आप सवारी पर बैठ करके चले जाएंगे मक्का। यहाँ पर यह भी याद रहे कि कुछ लोगों का ये समझना है कि नियत की दो रकात सुन्नत है, जब हम नियत करेंगे तो दो रकात सुन्नत है। ऐसा कुछ नहीं है, कोई सुन्नत नहीं है। आप नियत करें, गाड़ी में बैठें और तलबिया पुकारना शुरू कर दें। जब आपने नियत कर ली तो मर्दों के लिए कुछ चीज़ें हराम हो जाती हैं, औरतों के लिए कुछ चीज़ें। मर्दों के लिए सिला हुआ कपड़ा पहनना, सर ढांपना, औरतों के लिए नकाब पहनना और दस्ताना पहनना, दोनों के लिए कुछ चीज़ें हराम हैं, जैसे खुशबू लगाना, बाल तोड़ना, नाखून तराशना या हमबिस्तरी करना, ये सारी चीज़ें सब पर हराम हो जाती हैं। अब आप तलबिया पुकारते हुए चले जाएंगे और तलबिया पुकारते हुए आप पहुँचेंगे, ये हरम का नक्शा देख रहे हैं, यहाँ पर पहुँचेंगे आप उम्रा के लिए तवाफ़े उम्रा। उम्रा का जो तवाफ़ है, आप पहुँच गए मक्का और उम्रा का तवाफ़ अब आपको करना है यहाँ पर, ठीक है ना। उम्रा का इस तवाफ़ कैसे आपको करना है? जब आपने एहराम पहना था तो दोनों कंधा आपका बंद था मीकात से, लेकिन यहाँ पर पहुँचने के बाद और तलबिया भी आप पुकार रहे थे, लेकिन अब यहाँ पर तलबिया आपका बंद हो जाएगा, तलबिया आपका बंद हो जाएगा जब आप तवाफ़ शुरू करने लगेंगे। उससे पहले आप इस्तेबा कर लीजिए। इस्तेबा करने का मतलब दायां कंधा आपका खुल जाएगा और बाएं कंधे पर चादर चली जाएगी, और ये तवाफ़ करते हुए तीन चक्करों में आप रमल करेंगे। रमल करने का मतलब थोड़ा तेज़ चलने को कहते हैं, उसको रमल कहते हैं, ठीक है। आप हजरे अस्वद से अपना तवाफ़ शुरू करेंगे और हजरे अस्वद पर जब पहुँचेंगे तो आपका एक चक्कर पूरा हो जाएगा। बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कह करके आप इशारा करें हजरे अस्वद की तरफ और अपना चक्कर शुरू कर दें। अगर आप हजरे अस्वद को छू लेते हैं तो चूम लीजिए, वरना इशारा करके हाथ को नहीं चूमना है और आपको पूरा कर लेना है। इस तरह से तीन चक्कर में हो सकता है तो रमल कीजिए, लेकिन इस्तेबा यानी कंधा मर्दों का सातों चक्करों में खुला रहेगा। तवाफ के किसी चक्कर के लिए कोई दुआ नहीं है। आपका सात चक्कर पूरा हो जाए तो सबसे पहले मर्द अपने कंधे को बंद कर लें और उसके बाद मकाम इब्राहिम के पीछे दो रकात नमाज पढ़ लें। मकाम इब्राहिम के पीछे जहाँ भी जगह मिले वहाँ नमाज पढ़ लें। उसके बाद आप चलेंगे सही की तरफ। नंबर तीन आपका काम होगा सही करने के लिए। आप जाएंगे जैसे सफ़ा के करीब पहुँचें, पढ़ें आप इन सफ़ा वल मरवता मिन शाइरिल्लाह फमन हज अलबैत अव इतमरा फला जुनाह अलैह अन यतवफा बिहिमा, आखिर तक इसको आप पढ़ेंगे। उसके बाद आप सफ़ा पहाड़ी पर चढ़ जाएंगे। सफ़ा पहाड़ी पर चढ़ने के बाद आप क़िबला की तरफ रुख कीजिए और अपने दोनों हाथों को उठाइए और दुआ कीजिए, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीक लहू लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदा अंजज़ा वअदा व नसर अब्दा व हज़मल अहज़ाबा वहदा। एक मरतबा, दो मरतबा, तीन मरतबा, इसके अलावा जो भी दुआ कर पाइए आप कीजिए। उसके बाद ये सफ़ा है आपकी, पहाड़ी पर चढ़े हुए थे आप, आपका रुख क़िबला की तरफ था, ये क़िबला है इसकी तरफ था, और इसके बाद आप चलेंगे मरवा की तरफ। मरवा की तरफ आप चलेंगे तो मरवा की तरफ उसमें भी कोई ख़ास दुआ नहीं है। आप ये सफ़ा मरवा के बीच में हरी लाइटें लगी हुई हैं, वहाँ पर मर्दों के लिए थोड़ा तेज़ चाल चलना है, औरतें अपनी नॉर्मल चाल में चलेंगी। आप मरवा पर पहुँच करके भी वही दुआ करेंगे क़िबला की तरफ हो करके जो दुआ आपने सफ़ा पर की थी, और फिर वहाँ पहुँच गए तो आपका एक चक्कर पूरा हो गया।
एक चक्कर पूरा, फिर मरवा से आप सफा पर जाएंगे, सफा पर जाएंगे पहुंचेंगे तो दो चक्कर आपका पूरा हो गया। इस तरह से आपकी सही जो तीसरे नंबर पर थी, सही शुरू हुई थी सफा से, खत्म हुई थी मरवा पे, समझ रहे हैं, यानी एक चक्कर। और इस तरह से सात, पहला चक्कर शुरू हुआ सफा से और सातवां चक्कर मुकम्मल होगा मरवा पे। आपने सफा और मरवा की सही कर ली। अब वहां पर इस वक्त आप देखेंगे कि कुछ लोग दो रकात सुन्नत पढ़ते हैं, कोई दो रकात सुन्नत नहीं है, किसी को देख करके कोई ऐसा काम ना कीजिए, कोई दो रकात सुन्नत नहीं, ये कर लिया आपने। चौथा काम आपका ये है हज तमत्तो करने वाले कि अब आपको बाल कटाना है, मर्द हैं या औरतें, अगर औरतें हैं तो उंगली के पोर के बराबर, यानी यूं समझ लीजिए कि इतना आपको बाल काट देना है, ये उंगली के पोर के बराबर इस तरह से कीजिए और इतना बाल काट दीजिए। अगर मर्द हैं तो उनको चाहिए कि वो हलक कराएं या कसर कराएं। हलक कराना अफजल है, हलक का मतलब ये है कि पूरे सर के बाल छिला देना, कसर का मतलब ये है बाल छोटा करा लेना, वो भी जायज़ है। लेकिन हलक कराने वाले के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन मरतबा मगफरत की दुआ की है, लेकिन दोनों जायज़ है। यहाँ से आप चलेंगे और आप यहाँ हलक और कसर करा लिए। अब हलक और कसर कराने के बाद आप ये समझ लीजिए कि अब आप हलाल हो गए। मिकात पर जो चीज़ें आपके लिए हराम हुई थी मर्दों के लिए और औरतों के लिए, वो सारी चीज़ें आपके लिए हलाल हो गई। अब आप मर्दों को चाहिए अपना अपनी चादर बदल करके अपना लिबास पहन लें, और औरतें जिस हालत में थी वैसी हालत में हैं, अब वो नकाब लगाना शुरू कर देंगी और दस्ताना पहनना शुरू कर देंगी। अब दो के दोनों बिल्कुल हलाल हो गए जैसे पहले हलाल थे। अब मक्का में जब तक आपको रहना है, जब तक 8 ज़िलहिज्जा की तारीख ना आए, मक्का में आप रहिए जहाँ भी आप जगह पाइए। गोया कि अब आप समझिए 8 तारीख आ गई, यानी आज 7 तारीख है, 7 ज़िलहिज्जा, तो सुबह में 8 तारीख होगी। कल सुबह में 8 तारीख को आप जहाँ पर जिस होटल में हैं, जिस कमरे में है, वहीं पर नहा धो करके एहराम पहन लीजिए और वहीं से नियत कर लीजिए। और नियत करने के बाद एहराम पूरी पहन ली, पूरा पहन लिया मर्दों ने, औरतों ने भी नियत कर दी, नियत कर ली, नकाब हटा दिया, दस्ताना खोल दिया, और अब आप नियत करेंगे लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन। ठीक है, पहले आपने कहा था लब्बैक अल्लाहुम्मा उमरतन, यहाँ कहेंगे लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन। अब आप 8 तारीख को चलेंगे मीना की तरफ। 8 तारीख कहाँ जाएंगे आप? मीना चले जाएंगे। और मीना में आप ये समझ लीजिए कि 8 तारीख को मक्का से निकले और मीना पहुंच गए। यहाँ पर देखेंगे कि कुछ लोग यहाँ पर थोड़ी गलती करते हैं, वो नियत करने के लिए मस्जिद आयशा चले जाते हैं या नियत करने के लिए हरम चले जाते हैं। नहीं, कुछ नहीं, जहाँ पर आप जिस हालत में वहीं पर नहाइए और धोइए, वहाँ से नियत करके और निकल जाइए। अब जब आपने नियत कर लिया तो फिर वो चीज़ें जो मीकात पर हमने बतलाई थी, वो सारी चीज़ें आपके लिए हराम हो गई, वो सारी चीज़ें हराम हो गई मर्दों के लिए भी और औरतों के लिए भी। तो ये पांचवा काम आपने क्या किया, 8 ज़िलहिज्जा को हज की नियत की और चल दिए आप मीना। ये मीना का इलाका है, मीना के जहां पर खेमा में भी आपको जगह मिले वहां पर आप 8 तारीख को 8 ज़िलहिज्जा को जोहर की नमाज, असर की नमाज, मगरिब की नमाज, ईशा की नमाज, फजर की नमाज अदा कीजिए, टाइम टाइम पे अदा कीजिए, और जो 4 रकात वाली नमाजें हैं उनको 2 रकात अदा कीजिए। इससे ना पहले सुन्नत है ना बाद में सुन्नत है, सिर्फ टाइम टाइम पे आप नमाज पढ़ते रहे। हाँ, वितर की नमाज यकीनन पढ़नी है और इसी तरह से फजर की 2 सुन्नतों का अहतमाम करना। यहाँ पर ये मीना के खेमे बने हुए हैं, यहाँ पर आपने गोया की 5 वक्त की नमाज पढ़ ली। हाँ, ऐसा हो सकता है कि इस वक्त जो ट्रेन से जाने का सिलसिला होता है, कभी कभी 12 बजे रात ही में टाइम आ जाता है, चूंकि हुकूमत की तरफ से वो टाइम दिया जाता है, तो आप उसमें घबराएं नहीं कि हमारी भी 4 ही वक्त की नमाज हुई है, कोई मसला नहीं। 4 वक्त की नमाज हो, 3 वक्त की नमाज हो, आपको जब कहा जाए अरफा जाने के लिए तैयार हो जाए। फजर बात कहते हैं, बहुत अच्छी बात है। ये जो है मीना में आपने रात गुजार ली, अब रात गुजार ली, 4-5 वक्त की नमाजें भी पढ़ ली, अब आपको जाना है अरफा को। अरफा ये 9 तारीख आ गई अब आपकी, 9 तारीख वकूफ अरफा, अरफा के लिए आपको जाना है। यहाँ से आप निकलेंगे, आप पहुँचेंगे अरफा में, मीना से निकलकर अरफा में पहुँचेंगे। अरफा में हदूद मुतय्यन है, यानी चारों तरफ बोर्ड लगे हुए हैं कि ये हदूद हैं अरफा के, उस अरफा के अंदर आप ठहरिए।
ठीक है। अगर आप 6 बजे पहुंच जाते हैं, 7 बजे, 8 बजे पहुंच जाते हैं, वहां पर पहुंच करके आराम से नाश्ता कीजिए और आराम कीजिए। वहां वकूफ़े अरफा शुरू कब होता है? जुहर से शुरू होता है। यहां पर क्या करना होगा आपको, ये अरफा है, यहां पर आपको 2 रकात की नमाज पढ़नी है। 2 रकात की, कौन कौन सी नमाज? जुहर और असर की। क्या तरीका होगा नमाज पढ़ने का? तरीका ये होगा कि एक अजान होगी, यानी जुहर की अजान का जब वक्त हो जाएगा तो अजान होगी और फौरन जुहर की इकामत कह दी जाएगी, इकामत यानी जमात खड़ी हो जाएगी। 2 रकात नमाज पढ़ेंगे, जुहर की 2 रकात नमाज पढ़ेंगे और फिर दोबारा दूसरी इकामत होगी यानी असर की। इसको कहते हैं जमा तकदीम, जमा तकदीम कसर के साथ दूसरी इकामत कही जाएगी। 1 अजान और 2 इकामत, अजान पहली मरतबा कही गई और जुहर के लिए इकामत और असर, तो 2 इकामत हो गई। असर के लिए इकामत कही जाएगी और फौरन असर की भी 2 रकात अरफा में अदा कर ली जाएगी। अब आपको कोई पहले बाद बीच में कोई नमाज नहीं, कोई सुन्नत नहीं, कोई नफिल नहीं है। अब आपको क्या करना है? अब आपको दुआ करना है, दुआ में लग जाइए, कुरान पढ़िए, इस्तिग़फ़ार कीजिए, तौबा कीजिए, तिल्ला कीजिए, कुछ कीजिए, तकबीर में लगे रहिए। बिल्कुल आप जो है नमाज नहीं पढ़ेंगे और दुआ कन में लग जाएंगे। वहाँ की सबसे बेहतरीन दुआ, सबसे अच्छी दुआ जिसको तमाम नबियों ने किया है, वो कौन सी दुआ है? ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर। ये अरफा की दुआ जिसको तमाम नबियों ने ये दुआ पढ़ी है, ज़्यादा से ज़्यादा इसको पढ़ना चाहिए। और जो भी आपकी गलतियाँ हैं, गुनाह हैं, कबीरा सगीरा, सारे गुनाह को यहाँ पर बख्शवाने की पूरी कोशिश कीजिए। अभी आप कहाँ पर हैं? अरफा के मैदान में, ये अरफा का मैदान है, याद रखें। यहाँ पर पहुँचने के बाद बहुत सारे लोग जबल रहमा चले जाते हैं, मस्जिद नमिरा चले जाते हैं, फ़ोटो खिंचाने चले जाते हैं, सेल्फी लेने चले जाते हैं, ये सारा काम नहीं होना चाहिए। चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल हज अरफा, अरफा ही असल हज है। लिहाजा आपको चाहिए कि पूरा टाइम आप किबला की तरफ रुख होकर के, वज़्बा वज़ू होकर के और दुआ में लगे रहें। खड़े होकर के भी दुआ करें तो ज़्यादा बेहतर है, बैठ करके भी दुआ करें या खड़े होकर कर करें, किबला की तरफ रुक करके बावजू होकर के दुआ करें, कुरान की तलावत करें वगैरह वगैरह। अभी आप कहाँ थे? अरफा में थे। मगरिब की अजान तक आप अरफा में रहेंगे, मगरिब की अजान हो गई, मगरिब की अजान के बाद नमाज नहीं पढ़ेंगे यहाँ पर, आप चलेंगे कहाँ? मुजदलफा के लिए। मुजदलफा मैना से जब निकलेंगे आप तो मुजदलफा पहुँचेंगे और मुजदलफा में पहुँचते पहुँचते मुजदलफा पहुँचते पहुँचते इशा का टाइम हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको क्या काम करना है? यहाँ पर 2 नमाज़ें पढ़नी हैं, मगरिब और इशा। मगरिब की अजान अरफा में हुई थी, आपने नमाज नहीं अदा की थी, वो नमाज बाकी है। तो वहाँ से जब आप मुजदलफा में पहुँचें, ये मुजदलफा है आपका, यहाँ पर आप पहुँचें तो आप वज़ू करें, अजान दें और अजान के बाद फौरन मगरिब की 3 रकात नमाज अदा करें, दूसरी इकामत कहें और दूसरी इकामत के बाद इशा की 2 रकात नमाज अदा करें। नमाज के बाद 2 रकात, 1 रकात, 3 रकात वितर पढ़ लें, बस इसके अलावा कोई अमल नहीं है, उसके अलावा कोई अमल नहीं है। अब यहाँ पर आप आराम कीजिए, यहाँ पर आप आराम कीजिए, सोइए। कब तक? फजर की अजान तक आप मुजदलफा ही में रहेंगे या रहेंगी। फजर की अजान हो जाए फौरन उठिए, नमाज पढ़िए और नमाज पढ़ करके किबला रुख हो करके दुआ करना शुरू कर दीजिए, किबला रुख हो करके दुआ करना शुरू कर दीजिए। और उसके बाद मुजदलफा से निकल करके आप सूरज निकलने से पहले या बाद, सूरज निकलने से पहले कोशिश करें निकलने के लिए वहाँ से। और आप निकलेंगी कहाँ? आप निकलेंगी बड़े जमरा की तरफ, जिसको बड़ा शैतान कहते हैं, शैतान नहीं कहना चाहिए, जमरा ही होता है वो, तो बड़े जमरा की तरफ यानी जमरात पे आप जाएंगे। अगर आपको अपने खेमे में जाना है तो खेमे में ले जा करके आप सामान रख लीजिए और वहाँ से सीधे आप जमरात चले जाएंगे, ठीक है ना। जमरात पे जा करके ये जमरे अकबा है, इसको रमी करना है यानी मारना है। 7 कंकरियाँ आप चाहे मुजदलफा में ले लें या मीना में आकर ले लें, कोई मसला नहीं है। मुजदलफा में टाइम ज़्यादा है आपके पास तो आप वहाँ पर 7 कंकरियाँ चुन लीजिए पहले दिन के लिए यानी 10 तारीख के लिए, और वहाँ पर पहुँच कर जमरात पे पहुँच कर बड़े जमरा को
यानी इस तरह से वो तरतीब है कि आपको पहले दूसरे से होकर के तीसरे पर पहुंचना होगा। पहले दूसरे को पहले दिन टच नहीं करना है, तीसरे पर पहुंच करके अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर सात मरतबा कंकरियां मारिए। सात मरतबा कंकरियां मार करके आपने यहां पर कंकरियां मार दी। ये 10 तारीख है, आपकी याद रहे। 10 तारीख को दूसरा काम आपका क्या होना चाहिए? दूसरा काम कुर्बानी करना होना चाहिए। कुर्बानी करना, कुर्बानी का पैसा जाहिर सी बात है आपका जमा हो गया होगा, ऐसी सूरत में कुर्बानी उनके हवाले हो गई। अब आप अपना क्या करें, हलक करा लें या कसर करा लें, हलक करा लें या कसर करा लें, यानी बाल कटा लें। मर्द हैं चाहे वो हलक कराएं या कसर कराएं, औरतों को उंगली के पोर के बराबर बाल काटना है। आपने बाल काट लिया, अब आपका ये समझ लीजिए बाकी है 10 तारीख का तवाफ़ इफाज़ा, जिसको तवाफ़ हज या ज़ियारा भी कहते हैं। अगर आप चाहें तो उसी दिन तवाफ़ इफाज़ा के लिए मक्का आ जाएं, लेकिन अगर आप चाहें तो आप खेमे में चले जाएं 10 तारीख को और अपना कपड़ा वगैरह बदल दें। अब आप हलाल हो गए, वहाँ पर जितनी चीज़ें हराम हुई थी वो सब हलाल हो गई बीवी के अलावा, और सारी चीज़ें हलाल हो गई और तवाफ़ इफाज़ा भी आपका बाकी है। तवाफ़ इफाज़ा अगर आप चाहें तो उसी दिन चले आएँ, और अगर आप चाहें तो उस दिन, और कोशिश यही हो कि उस दिन आप रुक जाएं चूंकि काफ़ी अमल आपने किया है, और 11 तारीख को फजर के बाद या फजर से पहले आप मक्का आएँ तवाफ़ इफाज़ा के लिए, और सुबह ही सुबह तवाफ़ करें और सही करें, उसके बाद लौट लें। चलें आप गोया कि 11 तारीख को या 10 ही तारीख रख लीजिए, 10 तारीख को आप तवाफ़ इफाज़ा के लिए आ रहे हैं। ये पहुँच गए आप मक्का तवाफ़ इफाज़ा के लिए, तवाफ़ करेंगे सबसे पहले। याद रहे कि इसमें कंधा खोलना ज़रूरी नहीं है, यहाँ पर एहराम पहनना भी ज़रूरी नहीं। अगर आपने एहराम खोल दिया है तो कोई फ़र्क नहीं, औरतों ने नकाब लगा लिया है कोई फ़र्क नहीं, दस्ताना पहन लिया कोई फ़र्क नहीं, अगर उसी हालत में है तभी कोई फ़र्क नहीं। लेकिन यह है कि एहराम से आप बाहर हो चुके हैं, तवाफ़ करने आएंगे आप, सात चक्कर लगाएंगे, इसमें इस्तेबा नहीं करना है। यानी अगर एहराम की हालत में भी हैं, यानी चादरें अगर पहन रखे हैं, तो कंधा खोलना नहीं है ना ही रमल करना है, नॉर्मल सात चक्कर करना है, लगाना है, और मकाम इब्राहिम के पीछे दो रकात नमाज पढ़ना। उसके बाद आपको सही करनी है, सही भी करनी। सही का तरीका जैसे आपको पहले बतलाया गया था, आप सही भी कर लेंगे, यानी सफ़ा से आपकी सही शुरू होगी और मरवा पे आपकी सही ख़त्म हो जाएगी। इस तरह से सात चक्कर आप लगाएंगे। अब सात चक्कर आपने लगा लिया, यहाँ पर बाल कटाना नहीं है, बाल आप कटा चुके हैं पहले, लिहाजा अब यहाँ पर आपको याद होना चाहिए कि तहल्लुल थानी, यानी जो चीज़ एक बाकी रह गई थी हलाल होने में, वो चीज़ भी अब हलाल हो गई, यानी बीवी भी अब हलाल हो गई यहाँ पर तवाफ़ इफाज़ा करने के बाद। और तवाफ़ इफाज़ा में सही तवाफ़ है और सही है, ये दोनों चीज़ें हैं। अब आपका काम क्या है? आपका काम यह है कि तवाफ़ इफाज़ा आपने कर लिया, अब आप फिर लौट करके मिना जाइए। अब आपको कहाँ जाना है? मिना जाना है। मिना में पहुंच करके आप अपने खेमे में हो जाइए। ये भी याद रहे कि 10 तारीख को कंकरी मारने का वक्त क्या था? फजर के बाद से लेकर जोहर तक था, लेकिन 11, 12, 13 में कंकरी मारने का वक्त जोहर से लेकर के मगरिब तक असल वक्त है, यानी शुरू कब होगा? जोहर की अजान के बाद। अब आप अपने खेमे में, ये मिना का नक्शा दिख रहा है आपको, ये मिस मिना में आपको अपने खेमे में रहना है, वक्त वक्त पर नमाज़ें पढ़नी हैं, चार रकात वाली दो रकात करके पढ़नी है, कोई आगे पीछे कोई सुन्नत नफिल नहीं है फजर की सुन्नत के अलावा और वितर के अलावा। यहाँ पर आप रात गुजारेंगे, आपका रात गुजारना ज़रूरी है। अब जोहर की अजान हो गई, जोहर की अजान हो गई तो अब आप चलेंगे कहाँ? जमरात की तरफ। कहाँ जाएंगे? जमरात की तरफ, यानी जिसको शैतान को कंकरी मारना कहते हैं। वैसे मैं सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूँ, शैतान का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, यानी जमरात, रमिय जमरात। तो पहले यहाँ आज के दिन आपको तीनों जमरा को कंकरियाँ मारनी है, पहले को, बीच वाले को और आखिर वाले को, ठीक है ना? 11 तारीख है, जोहर के बाद आप जमरात के लिए निकले और आपने पहले को सात कंकरियाँ मारी, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर कह के सात होगा, और आप उस जमरा से थोड़ा आगे हो जाइए और आगे होकर के दाएं साइड क़िबला रुख होकर के दुआ कीजिए।
फिर आप जाएंगे दूसरे जमरा पे, बीच वाले जमरा पे, यानी बीच वाले जमरा पे भी आप कंकनियां मारिए और साथ ही साथ आगे होकर के किबला की तरफ रुक करके दुआ कीजिए। उसके बाद आप जाएंगे आखिरी जमरा पे, जमरे अकबा जिसको कहते हैं, वहां पर आप कंकरियां मारेंगे, लेकिन कंकरियां मारने के बाद आप दुआ नहीं करेंगे। हाँ, यहां पर एक बात याद रहे कि जमरा जैसे होता है, मिसाल के तौर पर ये देख लीजिए, ठीक है ना, इस तरह दीवार की तरह से आने का रास्ता आपका ये है। यहां पर आप देखेंगे कि यहां से लोग आ रहे हैं, यहां पर बहुत भीड़ होगी, ये शुरू का हिस्सा है और इसका ये आखिरी हिस्सा है। तो यहां पर आप आकर के यहां ना लगें, बल्कि यहां से दूर ऐसे थोड़ा सा होकर के आकर के यहां पर कंकरियां मारें। इसी तरह से दूसरे जमरा पे भी यहां आप ना लगें, यहां से आकर के दूर यहां दूसरे, इस तरह से आप कंकरियां जब मारेंगे तो आपको भीड़ नहीं होगी। अगर फैमिली के साथ हैं, फैमिली को आगे कीजिए, अपना पीछे खड़े होकर के आराम से कंकरियां मारिए, ठीक है ना। आपने 11 तारीख को कंकरियां मार दी, अब आपको रात में फिर कहां पहुंचना है, आपको यहां से लौट करके पहुंच जाना है अपने खेमे में। खेमे में पहुंचिए, रात गुजारिए, जिक्र अस्कार कीजिए, सारी चीजें होंगी, तिलावत कीजिए, आपको वक्त वक्त पर नमाज पढ़नी है, 4 रकात वाली नमाजें 2 वक्त करके पढ़नी है, 2 रकात करके पढ़नी है। इसी तरह से आपने रात गुजार ली, यहां तक कि अब आ गया फिर बारह तारीख को फिर आपको कंकरियां मारने जाना है। कब? जोहर के बाद। जोहर के बाद कंकरियां मारने आप जाएंगे, और जैसे आपने 11 तारीख को पहले को, बीच वाले को, आखिरी को, आपने तीनों जमरात को कंकरियां मारी थी, इसी तरह से रमी तीनों दिन तीनों को करना है आपको 12 तारीख को भी। 12 तारीख को और जिस तरह से दुआ की थी पूरा वही सेम तरीका होगा 11 तारीख वाला, उस जिस तरह से कंकरियां मारी, आगे हुए, दुआ किया, आगे वही तरीका 12 तारीख को भी होगा। 12 तारीख को कंकरियां मारने के बाद अब आप जाएंगे फिर मिना के खेमे में। मिना के खेमे में जाएंगे, अब आज के दिन अगर आप चाहें तो निकल सकते हैं, और आम तौर पर कंपनियां इस वक्त 12 तारीख को मिना खाली कर देती हैं, यानी 12 तारीख की कंकरियां मारने के बाद ले आते हैं। तो गोया कि बल्कि निकल ही आते हैं, सब कोई निकल आते हैं। 13 तारीख की कंकरियां बहुत कम ही लोग मारते हैं। अब 12 तारीख की कंकरियां मारने के बाद अब आपके ऊपर क्या चीज रह गई? सिर्फ एक चीज रह गई, और वो क्या चीज है? वो चीज है तवाफे विदा। तो अब आप मिना के खेमों से निकल आएंगे 12 तारीख को, या 13 तारीख की कर लीजिए, तो 13 तारीख को मारना है तो 13 तारीख की भी कंकरियां मार दिए, जिस तरह से 11-12 में आपने मारी थी। और 13 को कंकरियां मारने के बाद आप अपना सामान लेकर के आ जाएंगे मक्का में। मक्का में जहां पर होटल है आप अपना सामान रखिए और आराम से हो जाइए। अब आपको जब निकलना हो, 2 दिन के बाद, 4 दिन के बाद, 10 दिन के बाद, महीने के बाद, जब भी आपको निकलना हो, सारे काम आपके यहां से लेकर के यहां तक पूरा काम आपका हो चुका है, बाकी एक काम रह गया आपका तवाफे विदा। अब जब आपको निकलना होगा तो आखिरी काम आपका वाजिबात में से है तवाफे विदा, ये वाजिब अमल है, इसका करना भी जरूरी है, बगैर उज़्र शरई के अगर कोई छोड़ता है तो याद रखेगा दम देना पड़ेगा। लिहाजा जब आपको निकलना हो, कन्फर्म हो जाए कि कल की हमारी टिकट है, या अगर यहाँ के हुज्जाज हैं सऊदीया के, वो निकलने वाले हैं, उनको चाहिए कि जिस हालत में, जिस लिबास में वो हैं, उसी लिबास में जा करके तवाफे विदा कर लें। तवाफे विदा में क्या करना है? एहराम नहीं पहनना है आपको, कुछ भी नहीं करना है, जिस हालत में है बावजू होकर के हरम में जाइए, 7 चक्कर लगाइए, मकाम इब्राहिम के पीछे 2 रकात नमाज पढ़िए और उसके बाद निकल आइए। अब ये समझ लीजिए ये तवाफे विदा आपका आखिरी काम हो गया, जो आपने शुरू किया था उम्रा की नियत से, और तवाफ करते हुए पूरा मक्का मदीना, क्या कहते हैं, मक्का में और मिना में और मुजदलफा में, अरफा में वगैरह वगैरह तवाफे विदा आपने कर लिया, और इस तरह से आपका हज मुकम्मल हो गया। इसमें आपके अरकान भी आ गए, आपके वाजिबात भी आ गए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक हज हो गया। याद रखिएगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खुदू अन्नी मनासिककुम, मुझसे हज का तरीका सीखो। लिहाजा हमें चाहिए कि हम हज करें,
अल्लाह ताला सबको हज करने की तौफीक अता फरमाए, लेकिन हमारी पूरी कोशिश हो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के ऐन मुताबिक हमारा अमल हो, तब उस पर इतना सवाब है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स हज करता है और हज के दौरान गाली गलौज नहीं बकता, फिस्क व फुजूर नहीं करता और कोई गलत काम नहीं करता, तो हज से जब वो वापस आता है तो गुनाहों से ऐसे ही पाक व साफ होता है जिस तरह से एक बच्चा अपनी माँ के पेट से जब निकलता है तो गुनाहों से पाक व साफ होता है। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं इलाहल आलमीन हम सबको हज करने की तौफीक अता फरमाए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तबा करने की तौफीक अता फरमाए, हमारे हज को हज मबरूर बनाए, हज मकबूल बनाए। वाखिरु दावाना अनिलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।